उषा जी आपके लिए शायरी लेकर के आए हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा। उषा जी दिल से दिल का रिश्ता है हमारा, उषा जी दिल से दिल का रिश्ता है हमारा, दिल की हर धड़कन पर नाम है तुम्हारा, दिल की हर धड़कन पर नाम है तुम्हारा। उषा जी हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, उषा जी हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, हम आपके दिल की धड़कन में रहते हैं। आई लव यू उषा जी।